شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات و خواتین ہماری سعادت مندی ہے اللہ نے ہمیں یہ توفیق بخشا ہے کہ ہم ہمارے اور آپ کے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سن رہے ہیں اللہ عمل کی توفیق دے ہم نے گزشتہ درسوں میں سنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بنائے جانے کے چوتھے سال تک مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے چوتھا سال یہ پانچواں سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے صحابہ کے لیے بڑا مشکل تھا اور روز بروز یہ تکلیف بڑھ رہی تھی ایسا نہیں تھا کہ آج ستایا کل چھوڑ دیا کل ستایا پرسوں چھوڑ دیا لیکن ایسا نہیں تھا اتنا ستائے گئے کہ اب مسلمانوں کا مکے میں رہنا دوبھر ہو گیا تھا کوئی اور جگہ جانے کے لیے یہ تھا کہ اب مکے میں مسلمان نہیں رہ سکتے تھے اتنا مشکل ہو گیا تھا جیسے آج بھی ہم لوگ سنتے ہیں بعض گاؤں ایسے ہیں جہاں مسلمانوں کا رہنا بڑا مشکل ہے مسلمان نہیں رہ سکتے ہیں نہ کسی سے کوئی چیز لے سکتے ہیں نہ کوئی چیز بیچ سکتے ہیں کوئی بات کرنے والا ہے کہ ایسے حالات جب مسلمانوں پر آئے تو مسلمانوں نے سوچا کہ ان کا مکے میں رہنا دوبھر ہو گیا تو انہی دنوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے سورہ کہف نازل ہوئی سورہ کہف جمعے کے دن ہم پڑھتے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو سورہ کہف پڑھے گا وہ دجال کے فتنے سے بچ جائے گا تو بڑی پابندی کے ساتھ پڑھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ کہف نازل کی اصل میں مشرکین نے کچھ سوالات کیے تھے اس کے جواب کے طور پر سورہ کہف کا نزول ہوا لیکن اس پورے سورے میں تین واقعات ایسے بتائے گئے جو مومنوں کے لیے سبق تھے پورے سورے میں سورہ کہف میں پورے کے پورے تین واقعات بتائے گئے جو مومنوں کے لیے سبق تھے کہ کیسے وہ غار والے جب اس بستی میں رہنا مشکل ہو گیا تو بستی کو چھوڑ کر نکلے جا کر انہوں نے غار میں پناہ لی تو بالکل ویسے ہی مکے میں جو لوگ تھے اب مکے میں ان کا رہنا کیا ہو گیا تھا بڑا مشکل ہو گیا تھا جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا سورۃ الکہف آیت نمبر 16 جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُم مِّن رَّحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُم مِّنْ أَمْرِكُم مِّرْفَقًا اور جب تم ان سے اور اللہ کے سوا ان کے دوسرے معبودوں سے الگ ہو گئے تو غار میں پناہ گیر ہو جاؤ غار میں جا کر پناہ لو تو اسی طرح موسیٰ اور خضر یہ دونوں کے واقعات بتائے گئے سورہ کہف میں موسیٰ علیہ السلام اللہ کے بہت بڑے نبی تھے خضر نبی نہیں تھے یا نبی تھے کیا بولیں گے آپ جیسے بولیں ویسے چلتے ہیں نبی بولو تو نبی نبی نہیں بولو تو نبی علماء کا اختلاف ہے کہ خضر نبی تھے کہ نبی نہیں تھے اس لیے کہ بعض نے کہا کہ نبی تھے انہوں نے ایسے کچھ کام کیے جو نبی ہی کر سکتا ہے ایک بچہ جو کھیل رہا تھا پکڑ کے اسے مار دیا اسے قتل کر دیا بلا کہ اللہ کا حکم ہے عام آدمی تو نہیں کر سکتا لیکن صوفی جو ہوتے ہیں ان لوگوں نے موسیٰ اور خضر کے حوالے سے غلط عقیدے کہے کیا بولا کہ دیکھو موسیٰ علیہ السلام کو اتنی باتیں نہیں معلوم تھی جتنے ہمارے صوفی خضر کو معلوم تھی تو خضر صوفی کسے سکھا رہے ہیں اللہ کے نبی کو سکھا رہے ہیں تو صوفیوں نے کہا کہ صوفیوں کا علم رتی نبی کے علم سے کیا ہوتا ہے بڑھ کر ہوتا ایسے انہوں نے دور کی لائی سوچ کہاں کی لائی دور کی لائی جو کہ غلط ہے اللہ تعالیٰ نے خضر کو نبی علم دیا تھا خضر
उनका इल्म अलग था, मूसा अलैहिस्सलाम का इल्म अलग था। जैसे दो उलमा होते हैं, एक आलिम का इल्म अलग है, दूसरे आलिम का इल्म अलग है, आप उसे उसे कंपेयर नहीं कर सकते, इन्हों ज्यादा जानते हैं, उन्हों कम जानते हैं, नहीं जी। एक-एक का एक-एक तरीका है, एक-एक एक-एक इसमें आता है। तो मूसा और खिदर के वाकयात से ये साबित हुआ कि हमेशा जाहिरी हालात पर फैसला नहीं हो सकता। जैसे खिजर और मूसा कश्ती में बैठे और अचानक खिजर उस कश्ती को जो फ्री में ले जा रहा था, कश्ती को तोड़ने लगे, हथौड़ा मार को क्या करने लगे, सुराख बनाने लगे। तो मूसा अलैहिस्सलाम की बात समझ में नहीं आई, बोले कि भाई वो कश्ती वाला ना फ्री में बिठा लो को जाता, तुम्हें उसके कश्ती कुछ क्या करते हैं, डैमेज करते हैं। कैसा भैया? तो क्या बोले खिजर, रत्ती ठहरो बाद में बोलता, क्या बोले, जरी देर ठहरो बाद में बोलता। इसी तरह कई चीजें हुई, कई चीजें हुई। ये गांव में पहुंचे, वहां गांव में जाकर दोनों खाना ना खाना मांगा, गांव वालों ने खाना नहीं दिया, वो जमाना होटल का तो नहीं था, फारूक होटल चले गए खा लिए, गांव में खाना मांगना पड़ता था, खाओ नहीं दिया, खाना नहीं दिया लोगों ने। वो गांव में देखा कि एक दीवार गिर रही है, तो खिजर ने कहा कि मिट्टी जरा ये लाओ, ये दीवार को अच्छा करते हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, अरे भाई वो गांव वालों ने हमको खाना नहीं दिया, आप खामखा फुगट में उनकी दीवार क्या कर रहे हैं, मरम्मत कर रहे हैं, ये कहां का इंसाफ है। तब खिजर ने क्या कहा, रत्ती ठहरो बाद में बोलता हूं। तो ये बताते हैं कि हमेशा हालात के नताइज जो दिखते हैं वो नहीं होते हैं, कुछ और भी हालात होते हैं जो उस सूरत में बताए गए। मुसलमानों को बताया गया कि अब जैसे मुसलमानों पर जो जुल्म हो रहा है, ये जुल्म हमेशा नहीं रहेगा, एक दिन आएगा इसी मक्का में मुसलमान फातह बनकर दाखिल होंगे, शान और शौकत के साथ दाखिल होंगे। ये सारी बातें सूरह कहफ में बयान की गई। आप हजार मरतबा सूरह कहफ पढ़ते हैं, कभी तर्जुमे के साथ पढ़कर गौर और फिक्र करें। एक और वाकया जो इस सूरत में बताया गया है वो ज़ुल्करनैन का वाकया, नहीं ज़ुल्करनैन का वाकया है। अब वो कौन सी दीवार थी, याजूज माजूज को रोके हुए किसी ने कहा कि माल अब चैना चैना की वो दीवार है, अब कौन सी दीवार अल्लाह बेहतर जानता है। अब तो सैटेलाइट का जमाना है, अब अगर कोई कहे मैं ता ढूंढा अर्थ में जाको कहां भी मिला नहीं मुझे, वो दीवार कहां है, बोला कि अल्लाह ने कहा है, अल्लाह बेहतर जानता है कि वो दीवार कहां है। तो कहते हैं कि ज़ुल्करनैन के उस वाकये में भी खास बातें बताई गई। पहली बात यह बताई गई कि जमीन अल्लाह की है, ये जमीन किसकी है, हरगिज शिकस्ता दिल नहीं होना, हिम्मत नहीं हारना, क्या होता कि इलेक्शन आ गई, कैसा होता कि, अरे तुम्हारे हाथ में क्या है, ये जमीन किसकी है, अल्लाह की है। अल्लाह जिसको चाहेगा इस जमीन पर ताकत देगा, और कुछ भी करेगा अपनी हिकमत से करेगा, अपनी हिकमत से करेगा। ये जमीन अल्लाह की है, वो अपने बंदों में से जिसे चाहता है उसका वारिस बनाता है। दूसरी बात, फलाह और कामरानी, कामयाबी ईमान के रास्ते में, कुफर के रास्ते में नहीं। अल्लाह को खुश करके अल्लाह की जन्नत ली जाती है, अल्लाह को नाराज करके कुछ भी नहीं दिया जाता। नंबर तीन, अल्लाह ताला थोड़े थोड़े वक्फे से अपने बंदों में से ऐसे अफराद खड़ा करता है जो मजबूर और मकहूर इंसानों को उस दौर के याजूज और माजूज से नजात दिलाते हैं। ज़ुल्करनैन बादशाह था, लोगों ने कहा कि याजूज माजूज आते हैं फसाद फैलाते हैं, तो उसने कहा कि चलो मैं एक दीवार बना देता हूं। तो ये ज़ुल्करनैन ने एक बड़ा सा वाल बना दिया ताकि याजूज माजूज के फितने से क्या करें, बच सकें। तो अल्लाह ताला वक्फे वक्फे से किसी हर फिरौन रा मूसा, हर फिरौन के लिए एक मूसा को अल्लाह ताला पैदा करता है। उसके बाद एक और चीज इस सूरत में अल्लाह ताला ने बताया कि अल्लाह के नेक बंदे ही इस जमीन के वारिस होते हैं, वारिस होने के सबसे ज्यादा हकदार हैं। बुरा आदमी जमीन का वारिस नहीं बनेगा। और उसके बाद सूरह कहफ के बाद सूरह जुमर उसका नुज़ूल हुआ और हिजरत की तरफ इशारा किया गया, हिजरत की आयतें नाज़िल की गईं, जैसे अल्लाह ताला ने उसमें फरमाया, लिल्लज़ीना अहसनू फी हाज़िहिद्दुनिया हसना वअर्ज़ुल्लाह
الله واسع، اللہ کی زمین بڑی کشادہ ہے. کیا بتلایا گیا مسلمانوں کو؟ اب مکہ چھوڑو، ایسی جگہ جاؤ جہاں تم اللہ کی عبادت کر سکو. اب اسے لے کر کچھ لوگوں نے کہا کہ اب ہم کو یہاں نہیں رہنا ہے، ہم کو یہاں سے کیا کرنا ہے، مائگریٹ ہونا ہے. اس کی الگ جماعت بنی، وہ جماعت کا الگ نام نہیں، وہ ایک الگ جماعت بنی. تو آپ اب تو حالات اچھے ہیں، آپ رات کے اس وقت میں اللہ کے گھر میں بیٹھ کے فری اللہ کی باتیں سن رہے ہیں. آپ پر کوئی پابندی ہے؟ کووڈ کے زمانے میں تھا، وہ تو الگ تھا، لیکن آپ فری سن رہے ہیں. کون روکتا ہے آپ کو؟ کون روکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے چھوٹ دے رکھی ہے. اب ہم نہیں کہیں گے کہ بھئی چھوڑو یہاں سے ہجرت کرو، ایسا ہم لوگ نہیں کہہ سکتے ہیں. ہمارے دین پر عمل کرنے پر کوئی پابندی نہیں، یہاں کوئی پابندی نہیں. ہو سکتا ہے کچھ جگہ ہو، لیکن جو حکم لگتا ہے اکثریت کے حساب سے لگتا ہے. تو اسی لیے کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں پیدا ہوئے، کبھی باہر نہیں نکلے، مکے کے ان میدانوں سے کبھی باہر نہیں نکلے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ قریب میں حبشہ، حبشہ یہ چند اب جو کنٹریز ہیں، سومال، ایریٹیریا، ایتھوپیا، آپ میپ میں دیکھ لیں، افریقہ کی جو ایتھوپیا ہیں، صومالیہ ہیں، اور اسی طرح ایریٹریا ہیں، یہ سارے تین کنٹریز کو ملا کے وہ زمانے میں حبشہ کہا جاتا تھا. اور وہ حبشہ کا جو بادشاہ تھا وہ اسحمہ کرسچن تھا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ وہ نیک ہے، اچھا بادشاہ ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ وہ فتنوں سے اپنے دین کی حفاظت کے لیے حبشہ ہجرت کر جائیں. ہجرت مائگریشن، یعنی کیا کریں، دین بچانے کے لیے مکہ چھوڑ کر حبشہ جائیں. تو حبشہ کتنے کلومیٹر پڑتا ہے آپ دیکھ لیں، مکے سے حبشہ کتنا دور پڑتا ہے. تو ان کو مکے سے نکل کر جہاں ساحل ہے، بیچ ہے، وہاں تک آنا پڑے گا. ابھی تو جدہ میں، جدہ کا جو پورٹ ہے وہاں تک مکے سے آنا پڑے گا، وہاں سے کشتی شپ لینی پڑے گی، اس کے بعد وہ حبشہ تک جائیں گے. بڑا لمبا سفر، بڑا لمبا سفر ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. تو 5 سن ہجری میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنائے گئے، 5 سال ہوئے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر کچھ لوگوں نے حبشہ کو ہجرت کیا. اس میں سے 12 مرد، 4 عورتیں تھیں. سب سے پہلے حبشہ کی طرف جانے والے کتنے تھے؟ 12 مرد، 4 عورتیں. کتنا رسک تھا، مکے والوں سے بچنا تھا، اور بچ کر دشمنوں سے بچا کر کہاں تک پہنچنا تھا؟ دریا کے ساحل تک پہنچنا تھا. وہاں شپ میں بیٹھ جائیں گے، شپ دریا میں چلی جائے تو بات الگ ہے، لیکن اتنا پاس کتنا یہ تھا، لیکن صحابہ کرام کے ساتھ اللہ تعالیٰ تھا. اور پہلی ہجرت، پہلی حبشہ کی جو ہجرت ہوئی، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد عثمان بن عفان بھی تھے، اور ان کی جو بیوی تھی رقیہ. کبھی ایسا ہوتا ہے بیٹی پٹالم سے پرسا کم گئی، 2 بار ابا امی کو فون کر دی، میں پرسا کم جاتی ہوں، لیکن اللہ کے نبی کی بیٹی ہجرت کر رہی ہے، اللہ کے نبی کو نہیں معلوم. ہجرت کا کیا مطلب ہوتا ہے جانتے ہیں آپ؟ اپنی وہ جگہ جہاں آپ پیدا ہوئے، اپنی وہ جگہ جہاں آپ کے رشتے دار ہیں، آپ کا وہ محلہ جس میں آپ بڑے ہوئے، آپ کے وہ دوست جس کے ساتھ آپ نے بچپن گزارا، ایک ایسی جگہ جا رہے ہیں جہاں جینے کا کوئی ذرائع کا، انکم سورسز کا کوئی گارنٹی نہیں. کیسے لوگ ملیں گے؟ گھر بار کوئی چیز آپ کے پاس نہیں ہے، کسی چیز کو آپ لوگ جانتے نہیں ہیں، یہ ساری چیزیں، کوئی چیز آپ کے پاس نہیں ہے. تو کہتے ہیں ایسے ماحول میں ہجرت کا یہ مطلب ہوتا ہے، ہجرت کا یہ مطلب ہوتا ہے ایسے جگہ آپ ہجرت کر رہے ہیں. اور صحابہ اکرام نے اسے اللہ کے لیے تسلیم کیا اور حبشہ کی طرف ہجرت کرے. تو ان میں کون تھی؟ 12 مرد اور 4 عورتوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی رقیہ ہے اور حضرت عثمان، یعنی دونوں ہیں، اپنے شوہر کے ساتھ جا رہی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے جانے کے بعد معلوم ہوا کہ عثمان اپنی بیوی کے ساتھ، یعنی ان کی بیٹی کے ساتھ ہجرت کر چکے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
कि ये पहला घराना है जो इब्राहिम और हजरत लूत अलैहिस्सलाम के बाद ये पहला घराना है जिसने अल्लाह की राह में हिजरत किया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी हिजरत किया था, अपनी बस्ती से निकलकर हिजरत किया था। लूत अलैहिस्सलाम ने भी हिजरत किया था। ये लोग रात के अंधेरे में मक्के से चुपके चुपके निकले कि कहीं काफिरों को पता ना हो, रात में कुरैश को पता ना हो। कुरैश और जा रहे थे बहरे अहमर, रेड सी। रेड सी की वो जमाने में जो बंदरगाह थी, पोर्ट जिसका नाम था शुआइबा, शुआइबा वो जमाने का जो पोर्ट था, उस तरफ गए। और ऐसा हुआ कि खुशकिस्मती से अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि वहां दो तिजारती शिप मौजूद थे जो निकलने को थे, यानी बिल्कुल तैयार थे कि वो समंदर में जाने को थे। फौरन ये लोग आए, बैठे, निकल गए। बाद में मक्के के लोगों को मालूम हुआ कि 12 मर्द और 4 औरतें मक्के से भागी हैं हबशा की तरफ। उन्होंने पीछा किया, लेकिन जब साहिल पर पहुंचे, बीच पर पहुंचे, तो कश्तियां समंदर में जा चुकी थी। अब डूबेंगे तो नहीं ये लोग, जाकर बोला कि अच्छा इसके लिए कुछ करना है। तो कहते हैं ये जो 12 आदमी थे हबशा पहुंचे, सुकून का सांस लिया कि दुश्मनों से हम बच गए। इस दरमियान एक और वाकया हुआ रमजान शरीफ में, यही रमजान था, अल्लाह अकबर, वो क्या रमजान रहा होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबतुल्ला में गए, रमजान की रातें थी, और हरम में देखा कि बड़े बड़े लोग जमा हैं। वो जमाने का हरम, सारे लोग वही बैठते थे, जर्चे के मुश्रिक थे लेकिन हरम की ताजीम करते थे। सारे लोग काबतुल्ला में बैठे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह नजम की तिलावत की, वन नजमि इज़ा हवा मा वल्ला साहिबुकुम वमा गवा वमा यन्तिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा अल्लमहु शदीदुल कुवा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह नजम की तिलावत की, छोटी छोटी आयतें। इस कुरान को साहिब कुरान की जबान से अगर सुनेंगे तो क्या तासीर रहेगी, जिस पर कुरान नाजिल हुआ उसकी जबान से कुरान सुनते हैं तो क्या आलम होगा। ये काफिर कभी कुरान ध्यान से सुनते नहीं थे। रात का वक्त था और सारों ने जब अल्लाह के नबी को सूरह नजम की तिलावत करते सुना, अल्लाह के नबी सल्लम तिलावत करते करते, वैसे काफिर कहते थे ला तस्मऊ लिहाज़ल कुरान वल्गौ फीहि लअल्लकुम तग़लिबून, कुरान को मत सुनो, जब अल्लाह के नबी कुरान पढ़ने लगे तो गड़बड़ करो। लेकिन उस दिन ऐसा हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरान मजीद की तिलावत कर रहे थे तो सारे मक्के के वो काफिर जितने वहां मौजूद थे बिल्कुल पुरसुकून अंदाज में कुरान की तिलावत सुन रहे थे। सुनते सुनते आखिरी सूरत तक पहुंच गए। आखिरी सूरत की आयत क्या है, फसजुदू लिल्लाहि वाअबुदू, आप बाद में सजदा कर लें, वो सजदे की आयत है। फसजुदू लिल्लाहि वाअबुदू, इस आयत पर जब पहुंचे तो सारे के सारे सजदा कर लिए। वहां जितने काफिर थे इतना वो असर था, सारे के सारे सजदा कर लिए, किसी को उस पर काबू नहीं रहा। तो ये सारे वो हट धर्म ऐसे जो थे, लेकिन जब अल्लाह के नबी ने आयत तिलावत की तो सारे सजदा कर लिए। बाद में उनको एहसास हुआ, कह रहे हमने क्या कर दिया, हमने क्या कर दिया, हमने कुरान मजीद की आयतों पर सजदा कर दिया। तो उन्होंने उसको बदला। कैसे बदला, लोगों ने पूछा, कह रहे तुमने तो सजदा कर दिया। बोला नहीं नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे माबूदों की तारीफ की, इसीलिए हमने सजदा किया। क्या कहा अल्लाह के नबी ने, तिलकल गरानीकुल उला व इन शफाअतहुन लतुर्तजा। हालांकि वो कुरान में नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तिलावत नहीं की, वो कुरानी आयात नहीं है, लेकिन उन्होंने उसे बना लिया। कहा कि उन्होंने कहा, देवियों की तारीफ की अल्लाह के नबी ने, कहा कि उनकी शफाअत की उम्मीद की जाती है, हालांकि ये सरीह झूठ था, उन्होंने ऐसे इल्जाम लगाया था। अब ये जो मुशरिकीन ने जो सजदा किया, ये खबर होते होते हबशा पहुंच गई।
हबशा पहुंची तो कैसे पहुंची, यहां क्या हुआ आप समझ में आ गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिलावत किया और इतना असर हुआ कि उन लोगों ने सजदा कर लिया और उस सजदे को गलत ये बनाया कि आपने हमारे माबूदों की तारीफ की इसलिए हमने सजदा किया। लेकिन ये बात हबशा पहुंची कैसे कि मक्के के सारे लोग मुसलमान हो गए, उन्होंने सजदा कर दिया। ऐसे ये बात कहां पहुंची, मक्का हबशा पहुंची। और हबशा में जो लोग थे 12 मर्द और 4 औरतें, उन्होंने कहा अरे भाई मक्के वाले जब मुसलमान हो गए हैं तो यहां हम क्यों रहे दयारे गैर में, चलो हम सारे मक्का वापस जाते हैं। तो वो जो लोग गए थे हबशा वो मक्का वापस हुए, और जब मक्का वापस हुए इतने करीब आ गए, बस एक रात का फासला था, एक रात का डिस्टेंस था मक्के से हबशा रिटर्न होते होते। उनको मालूम हुआ कि वो खबर गलत थी। अब वो जमाना फैक्ट चेक क्या हो, हाँ वो जमाना तो नहीं था, आज के जमाने में कोई भी न्यूज वायरल होती है तो फैक्ट चेक उसे करते हैं भाई ये सही है कि गलत है, लेकिन वो जमाना तो ऐसा नहीं था। वो जब वहां वापस आए तो उनको पता चला कि अरे हमने जो सुनकर वहां से निकले हैं वो गलत है, बात यह है कि उन्होंने सजदा किया है, मुसलमान नहीं हुए। अब जो लोग वापस हुए उनमें से कुछ लोग वहीं से पलट गए, बोला कि नहीं बाबा हम मक्का नहीं आएंगे, हम दोबारा हबशा चले जाएंगे। दोबारा हबशा चले गए और कुछ लोग मक्के में दाखिल हुए, मक्के के कुछ बड़े लोगों की जमानत में गारंटी में मक्के में दाखिल हुए कि कोई उनसे तारुज नहीं करेगा। तो ये थी बात पहले हबशा की हिजरत की, हिजरत दो मरतबा हुई, ये तो पहले हबशा की हिजरत है। इसके बाद अब मुसलमानों पर और जुल्म बढ़ गया और सताना बढ़ गया और उनके खानदान वालों को खूब सताया गया, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर मशवरा दिया सहाबा को कि तुम फिर हबशा जा सकते हो, दूसरी मरतबा इजाजत मिली। लेकिन अब दूसरी मरतबा हबशा की तरफ हिजरत करना और ज्यादा खतरनाक था, इसलिए कि अब काफिर होशियार हो गए थे, उनको मालूम हो गया था कि ये लोग रातों को छुप छुप कर निकल जाते हैं, अभी वो बहुत होशियार थे। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को और अकलमंदी अता फरमाई। इस मरतबा जो लोग हबशा गए अल्लाह ताला ने सफर को भी आसान कर दिया, 80 पर दो 82 मर्द, और जैसे कहते हैं यानी बिल्कुल 18 या 19 औरतें उसमें थी, 80 पर दो या 80 पर तीन लोग पूरे थे उसमें 18 औरतें थी, ये सारे के सारे निकले हबशा की तरफ हिजरत को जाने के लिए। तो वहां पहुंचे, सुकून से जीने लगे, लेकिन दुश्मन कब सुकून से जीन लेने देता है, हाँ तो मक्के के लोगों ने दो आदमियों को भेजा जो बड़े अकल वाले थे, उसमें से एक अम्र बिन आस थे जो अभी मुसलमान नहीं हुए थे, अम्र बिन आस बाद में मुसलमान हुए रज़ी अल्लाहु अन, बड़े अकलमंद आदमी थे, उनको भेजा, और दूसरे थे अब्दुल्ला बिन रबिया। ये दो आदमियों को भेजा कि आप हबशा जाएं, वहां के बादशाह को किंग को समझाएं कि हमारे कुछ आदमी भागकर तुम्हारे पास आ गए हैं, इनको क्या करो हमारे हवाले करो। अच्छा जाते जाते उनको बहुत सारे गिफ्ट दिए, आदमी को जीतना बोले तो उसके दिल से जाना नहीं, किसी आदमी को बोलना पहले क्या करना, उसे इंसान के बॉडी में जाने का सबसे नरम रास्ता कौन सा, नहीं यहां तो सीना है ना, पेट, इंसान के बॉडी में दाखिल होना तो सबसे नरम रास्ता कौन सा, पेट, खाली एक चाय पिला डालो खलास, बर्तन भर खाना खिला डालो आदमी क्या हो जाता, अपना हो जाता। तो उन्होंने ऐसे ही किया कि हबशा जाते हुए बहुत सारे गिफ्ट ले गए, तोहफे तहाइफ ले गए, वहां जाएंगे वहां के जो पास्टर्स हैं वहां का जो किंग है वो ईसाई था, उसे हम सारे चीजें देंगे। वो सारे गए और सबसे पहला काम उन्होंने काम किया, बितरीकों को तहाइफ पेश किए, बितरीक जो पास्टर्स होते हैं उन सबको क्या क्या इन्होंने गिफ्ट पेश किए, गिफ्ट पेश करके अपने आने की बात बताई कि आप इस इश्यू में हमारी मदद करेंगे, हम किंग के सामने हमारी बात बोलेंगे, आप क्या बोलना, हाथ उठाना, हो इन्हों बोलते तो सही, गिफ्ट दे लेना।
कमिटमेंट हो गए तो सारों ने मान लिया। क्या बोला इन्होंने जरा गौर से सुने, अय बादशाह, हबशा की किंग से बोल रहे हैं, अय बादशाह आपके मुल्क में हमारे कुछ नौजवान नासमझ भाग कर आ गए हैं, मक्के से भाग कर आ गए हैं, उन्होंने अपनी दीन अपने कौम का दीन भी छोड़ा है और आपके पास आए हैं, आपके दीन में भी दाखिल नहीं हुए, हमारे कौम के दीन छोड़ा, जैसे क्रिश्चियन हुए वो भी नहीं हुए, और उन्होंने ये भी कहा बल्कि एक नया दीन ईजाद किया है, हमारे हम उन्हीं के ताल्लुक से यहां आए हैं, उनके चाचाओं ने हमको भेजा है कि इनको वापस हम दोबारा मक्का बुला के ले जाए। तो बादशाह भी बादशाह था, उसने सारी बातें सुनी और सुनने के बाद नजाशी ने चाहा कि इस पूरे मामले को कंघा ले, ऐसा नहीं था कि इनकी बातें सुन ली बोला अच्छा जाओ बुला के ले जाओ, सोचे कि लोग क्या करते हैं। तो नजाशी ने मुसलमानों को बुलाया, बुलाकर बोला दे लोग ये लोग मक्के से आए हैं और ये बात कह रहे हैं कि आपको वापस बुला के ले जाना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा कि आप लोगों ने कौन सा नया दीन ईजाद किया है? तो मुसलमानों ने कहा कि हमारी तरफ से एक आदमी बात करेंगे, वो जाफर बिन तैयार रजी अल्लाह हु अन्हु, जाफर बहुत बड़े अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई भी थे, और जाफर बिन तैयार कहा कि ये बात करेंगे, हमेशा यही होता है कि कोई भी इशू आए तो एक आदमी बात करेगा, सारे बात नहीं करेंगे, बादशाह का दरबार है। जाफर उन्होंने बादशाह के सामने तकरीर की, क्या कहा, अय बादशाह देखिए कभी भी अपने दीन का परिचय अपने दीन का डेफिनेशन अपने दीन का तारुफ लोगों के सामने ऐसे ही करना है। उन्होंने कहा कि अय बादशाह हम ऐसी कौम थे जो जाहिलियत में मुब्तला थे, हम जाहिलियत में मुब्तला थे, हम बुत पूजते थे, मुर्दार खाते थे, बदकारियां करते थे, खराबतदारों से ताल्लुकात तोड़ लेते थे, हमसायों से बदसलूकी करते थे, हम में ताकतवर कमजोर को खा रहा था, हम ऐसी हालत में थे कि अल्लाह ने हम में से एक रसूल को भेजा, वो रसूल बड़े बुलंद मर्तबे वाला है, बड़ा बुलंद ये है, उसने हमें अल्लाह की तरफ बुलाया और उसने समझाया कि हम एक अल्लाह को माने और सारों को छोड़ दें, उसने हमें सच बोलने की ताकीद की, अमानत अदा करने की ताकीद की, खराबतदारी का ख्याल रखने की ताकीद की, पड़ोसी से अच्छा सलूक करने की बात कही, हरामकारी और खून रेजी से बचने की बात कही, और फवाहिश में मुलविस होने, झूठ बोलने, यतीम का माल खाने और पाक दामन औरतों पर बहतान लगाने से मना किया, उसने हमें हुक्म दिया कि हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करें, उसके साथ किसी को शरीक न करें, उसने हमें नमाज रोजा जकात का हुक्म दिया। ये सारे काम जाफर बिन अबी तालिब ने हबशा के बादशाह के सामने गिराए, फिर कहा हमने उस पैगंबर को सच्चा माना, उस पर ईमान लाए, उसके दीन पर अमल किया, और उसने जिसको हलाल कहा हमने हलाल माना, उसने जिसको हराम कहा उसने हराम हमने उसको हराम माना, इस पर हमारी कौम बिगड़ गई, उसने हमको सताना शुरू किया, हमारे ऊपर जुल्म सितम करना शुरू किया, तो जमीन हमारे लिए तंग कर दी, तो हम बचते बचाते यहां आए। तो जाफर बिन अबी तालिब ने सारी बात बता दी, तो बादशाह ने सारी बात सुनी, सुनकर कहा वो जो पैगंबर जो लाए हैं उसकी कुछ बातें तुम्हारे पास हैं? तो जाफर बिन अबी तालिब ने कहा कि हाँ है, तो कहा कि जरा मुझे पढ़कर सुनाओ। तो जाफर बिन अबी तालिब ने सूरे मरियम की आयतें पढ़कर सुनाई, वो चूंकि क्रिश्चियन था तो सूरे मरियम की आयतें पढ़कर सुनाई, तो कहते हैं कि सूरे मरियम सुनकर असहमा नजाशी हबशा का जो किंग था वो इतना रोया कि उसकी दाढ़ी भीग गई। हम भी सुनते हैं हमको रोना नहीं आता, इसलिए कि हमको समझ में नहीं आता, हमको समझ में आए तो हम भी रोए। कहा कि वो इतना रोया कि उसकी दाढ़ी भीग गई, और जो बितरीख जो पास्टर वहां बैठे हुए थे उनके सामने सहायब थे वो भी तर हो गए, भीग गए, वो भी रोली। तो फिर
नजाशी ने कहा कि ये जो बात मैंने सुनी है, ईसा अलैहिस्सलाम जो बात लाए हैं दोनों एक ही चराग से निकले, और ये जो मक्के से आए थे कुरैश ने जिनको भेजा था आमर बिन आस और रबिया अब्दुल्ला बिन रबिया, दोनों से बादशाह ने कहा कि तुम दोनों चले जाओ, तुम दोनों जैसे आए हो खामोशी से क्या करो वैसे मक्का वापस चले जाओ, मैं इन लोगों को तुम्हारे हवाले नहीं कर सकता। ये बात कहा, दरबार खत्म हो गया। तो अब्दुल्ला बिन रबिया ने कहा कि चलो हम वापस मक्का चलते हैं। अमर बिन आस ने कहा कि नहीं, मेरे पास और एक चाल है, मेरे पास क्या है और एक चाल है, वो मैं कल यूज करता हूं, इस्तेमाल करता हूं। तो सारे लोग जाने के बाद अमर बिन आस बादशाह के पास गए, जाकर कहा बादशाह ये लोग ईसा बिन मरियम के बारे में अच्छा नहीं बोलते, ये ईसा बिन मरियम के बारे में एक बड़ी बात कहते हैं। तो फिर बादशाह ने मुसलमानों को दूसरे दिन बुलाया, अच्छा क्या बोलते हैं वो हम सुनेंगे। दूसरे दिन बुलाया तो मुसलमानों ने कहा कि नतीजा कुछ भी हो हम क्या करेंगे, सच बोलेंगे नतीजा कुछ भी हो। तो दूसरे दिन जाफर ने फिर तकरीर की, कहा कि हम ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में वही बात कहते हैं जो हमारे नबी लेकर आए हैं, यानी ईसा अल्लाह के बंदे, उसके रसूल, उसकी रूह और उसका वो कलीमा है जिसे अल्लाह ने कुआरी पाक दामन हजरत मरियम की तरफ डाला था, यही बात कुरान में है, वही बात उन्होंने कहा। उस पर नजाशी ने जमीन से एक तिनका उठाया, बोला कि तुमने जो बात कही है इस तिनके के बराबर भी बढ़कर न थे, यानी बिल्कुल तुमने वही बात कही जो जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम थे, तुमने ना कम किया ना ज्यादा किया। तो वो जो पास्टर बैठे हुए तो ऐसे हाँ जैसे बोलते नहीं ऐसा, तो नजाशी ने कहा तुम कुछ भी बोलो बात वही है जो सही है जो इन्होंने कहा। उसके बाद नजाशी ने मुसलमानों से कहा कि जाओ मेरे मुल्क में रहो, तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी। और साथ साथ नजाशी ने सारे वितरकों से कह दिया कि जो जो गिफ्ट ये लोग लाए थे वापस कर दो, वापस कर दो, तुम लोग यहां रहोगे और तुम्हें कोई चीज नुकसान नहीं पहुंचाएगी। तो इस तरह से उनकी कोशिश भी नाकाम हो गई। उसके बाद उन्होंने एक तीसरा हरबा इस्तेमाल किया कि अबू तालिब के पास गए वार्निंग देने के लिए। क्या उन्होंने अबू तालिब के पास कहा, क्या क्या उनकी जबान थी, अबू तालिब ने उनका क्या जवाब दिया, इंशाअल्लाह कल के दर्स में इसे हम सुनते हैं, और अब तक जो हमने पढ़ा है उसके सवाल भी इंशाअल्लाह कल, इंशाअल्लाह उसके सवाल तो कुछ का नहीं इंशाअल्लाह। आपको मालूम है अब तक जो आपने पढ़ा सुना है एक हफ्ते में, उसके कुछ सवाल इंशाअल्लाह कल हम कर लेते हैं, आप जवाब दें या तो सारे चॉकलेट मुझे मिल जाएंगे इंशाअल्लाह। तो इंशाअल्लाह कल हम सुनते हैं आपसे। बारकल्लाहु फीकुम, अल्लाह ताला सबके इल्म व फजल में बरकत दे, आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।